हवे हरि चुमरण सुमरण मा चित जही वह पंडित सुरती बे पूछे गुरु ते सुपशीष जत पी ज्ञान वत होय निज जत पी गुरु तब वचन धरे जब होय शिष्य को प्रम शांति तब गुरु कृति को प्रोक्ष करे जस बाधव मीत प्रोक्ष करे भ्रत दास जसे कर्मत ग्रह अबला सुत ओप कभी ना करे तजि गुरु मंत्र दरिदर वे गुरु अविज्ञा घात त्यागी देत गुरु मंत्र तो सिद्ध भी नरक ही जात गुरु के धन को जन दुखी मरी ही टरे नर के सुपरे उपजे पुनित सति घरे मुगध न शंख विकल मन बिन विवेक दुर्भाग नीच कर्म नीच ही करे गुरु निंदा मेरा આ શાુખ તાવલી નો બીજો અધ્યાય છે જેમાં ગુરુ ની કૃતિ નું વર્ણન છે હવે આવશે વિદ્યા નો વિદ્યા કેમ પ્રાપ્ત થાય વિદ્યામાં શું શું જોઈએ વિદ્યા શું આપી શકે વિદ્યા હોય તો શું ન હોય તો શું આવું વર્ણન બધું આની અંદર આવે છે હા તો ધર્મદાસ સાંભળી લેજો ज्ञान हमें शास्त्र सीखवानी कोशिश करी ची पर शामिल है यही वे दुखों ज्ञान सुजानन के अभिमान मदादि विकार विना से पुनि के चित्रनी चन को बहु बोध मदे अभिमान विकार निवासे उन्च अम्र चासो हला है नहीं ओसद वैद कसुता से जन पात्र पात्र के सुध करे बुद्धिमान जुम बोध प्रकाशे मिथुन सियार आहार पाठ समो तीनों तजे पाठ सहित पुनि चार तजे साध में ढेर जन सुखी व्याधि आलसी रसिक कुमति बहु सोई तिहि अधिकार न शास्त्र को खट दोषी जन जोई कछ द्रुत समय हन लव न तंदुल त्रक दाम न दाम ऐसा चली जहि चिता चिता दुख की दाम भई नाग पैग गम की बुद्धि मुठ मोयो बाप तिहि अधिकार न शास्त्र को भजे नित श्री जी जीहीज मती कछ शास्त्र शोभा को शो क्या करे लोचन बिन दर्पण दृपन को क्या करे बीच अष्टमी गुरु अष्ट खत में शीश गुरु शीश मरे एकम गुरु पुस्तक भूमि सुभंग प्रीतम अवर साई कृ वृद्धि विद्या पठी पंच गुण गाय शास्त्र प्रीति शुद्ध बुद्धि भक्ति उत्तम रोग न दे कृ वृद्धि पांच तरह गुण है પંડિત સંગ્રહ ના ભાઈ તસ્કર એની ફાલ ગુપ્ત પ્રચુલ અતુલેત વિદ્યા જ સુખ ભોગ દે વિદ્યા ગુરુ ગુરુ માન विद्याबंधु प्रदेश में विद्या देव विषेक पूजे नुप्रो करे अगे आती विद्या भी ना पशु देश निंद्रा भोजन भोग भय पशु पुरुष समान नर ना ज्ञान निज अधिकता ज्ञान बिना पशु जा <coughs> <coughs> सवर से इर्तवक मुनि फलद जन संग योगी दज्ञान पंचगुण मृग खट दोष न नर नृत्य हिरुदार पुरुष अशास्त्री क्या लखे गुण दोषन की संधरो का भेद अधिकार को क्या प्राप्त है अंत मुक्त पूजे नि दाम में प्रभु पूजित नि नगर भुक्ति पूज्य सब देश में पूजित गुणी शलम करो एकाक्षर जो दाता जो गुरु जो सेवित नहीं तास बाय जन्म सत्सवान को बहु सदु करवास रूप द्रेज से सुकुल जन्म बहु बंद विद्या बिन सौभत नहीं जो कैसु बिन गंध अल चार पट बेसमेन यति पी होय विरूप सोपत सिद्ध सभा जन विधान अनु सब शास्त्र को त्याग चाहे ध्यान पर निगम सोप गिनती ही नाग निसी तम जल मो चिर विद्या व्यास बिन भोजन घर लगाई सब को संग दरी दर विश्व व्रत नारी विश्व गाय माता वंत रक्षा करे पिता जीवे हितकार करे नारी जो प्रेम बहु सोक तार सुख कार विद्या बांधव

शास्त्र कर मदद सुजन खाल मधुपुजत जो दग भानु प्रकाश ते उल्लू कर मुक्तांगद कुंडल कंगन है कर चंद्र प्रभा कर मोतिन हारा मुख चंद्र प्रभा दग कंज कुंज प्रभा रति सी कर दारा स्नान विलेपन चंदन कुम कुम गंध गनी कर गुंथित बारा नर को वही सुंदर साज करे पर अंत अनंत कलेश भंडारा सब भू, सब भूषण में शुभ भूषण है एक वेद मय उदारा नर को वही सुंदर वेद करे वपुसार जिसे फल देव ही सारा चतुरानल चौदह पौन रचे पणना समता ही मजारा नरता ते पढ़े विद्या हर दयाल चे जो पदारथ चारा आ सारूपतावली नो तीजो अध्याय पूरो थयो આને બધા શ્લોકો છે ને એમાં ઉતારવા છે કેરશીટ માં નકા હું તમને એક એક શ્લોક નું વર્ણન કરીને બતાવો તો ઠીક હવે એકાદા ત્યાં નો છેલ્લે કરશો હવે ચોથો અધ્યાય છે જ્ઞાનની મહિમા જ્ઞાની શું नर उत्तम हेर ध पर धरे न जंतु मरे पीवा के पवित्र यथारथ सुंदर सौधर हदय सदही को रे पुणे के सूच चीर सुनीर भले जन दीप निरंतर पान करे मती सोलखी के सत वस्तु धरे पुरुषोत्तम तो लक्ष्मण उचरे अनुपट जल करी शुद्ध है बुद्धि विदात विचार जीव हिंसा गो भक्ति मन निर्वेद ही धार जल कर जल कर ही पंक विनाश मन करी उपजत पाप किल मन ही करनाश जल व्रत मंत्र स्नान त्रे जपी तपि व्रत मंत्र घृष्ण जल स्नान ग्रस्तीन कौन पूजे उभे निरंतर जल ना नाये ना नहीं अंतकरण करण मलिन सुरा पात्र को बार सौ सुधी कभी मात पिता गुरु की डेल सत तप गुण निग्रह कृपा सरोग मद भूषण प्रभन को धर्म सहज सो मूल के विचारी है पधारी तप विप्र को उचारी निज प्रतिव्रता नारी धन दान पात्र भारी है ज्ञानीपुर पंडित अमानी सुर श्याम सौ बानी नीति प्यारी है देखो प्रधान तक वृद्धता महान जग भगवान पद प्रभु वंदना हमारी है धनवान छम द्रुत जवान तपि वृद्ध मुनि कुवाक निज जस्ते पर काज मरे सुतरे धर्म कर ही करुणा व्रत ते पशु थे पर खेद सहन सहे पर खेद यथा सुख मोद अदृष्टे कब हु करते नस्ते दस्ते आस्ते आस्ते सर्गी मस्ते થોડુક દુઃખ તો કેવાય કેવા જયારે મોકા આવે ત્યારે હું કારણ કે આપણે પંદર અધ્યાય ખરેખર ઉતારી દેવાના છે